Dyson. Today we are doing unboxing of my new hair dryer. So इसमें 2 कलर ऑप्शन थे और पिंक वाला मुझे ज़्यादा पसंद आया था बट वो सोल्ड आउट हो गया था तो आई गॉट दिस वन। ऐसे तो मैं अपने बालों पे ज़्यादा हीट प्रोडक्ट यूज़ करती नहीं हूँ बट कभी कभी हेयर ड्राई की तो ज़रूरत पड़ती है। सुपर एक्साइटेड। Look at this beauty. I trust me, मैंने कभी भी डायसन का प्रोडक्ट यूज़ नहीं किया तो आई डोंट नो हाउ टू यूज़ ऑल ऑफ दिस। वी विल लर्न। ट्राई करें। Heat come. I love it. मैं ज़्यादा हीट प्रोडक्ट यूज़ नहीं करती अपने बालों पे बट अब तो महंगा प्रोडक्ट खरीदा करना ही पड़ेगा। Thanks for watching. Bye.